Hello students, in our previous videos we have started the chapter light. We have reached up to the working of eyes. I have told you about the far point and the near point also. Eyes disorder we were discussing, and one disorder is left, that is the cataract. So in this video we will continue with that defect. So here I am writing the name of the chapter. Chapter Sixteen, Light. We were discussing the defects of an eye, and now we will discuss defect cataract. Cataract. This is the common defect which occurs in the old ages in human being. This is the common problem. What happened in this? Actually, it reduces the amount of light falls on retina. You all know that image is formed on retina due to the light. If that amount of light is reduces, then image will not be formed on retina and the human being will not able to see the object, right? So how it happens that the light amount of light reduces? How? You all know that our lens, which is in the eye, that lens is transparent, right? But that lens is made up of proteins. Protein ke molecule se wo lens bana hota hai. And what happened during the old ages, that proteins molecules start collecting in a lump. Wo lump ki tarah ikattha ho jate hain ek region pe, and due to that lump, that particular area of the lens become opaque. That lens should be in transparent form, but due to the collection of the lump, due to the formation of the lump, that area become opaque. So due to that, the person in old ages lost its vision. Okay, so I'm writing the defect over here. When a group of protein molecules, when a group of protein molecules get lumped in a regular pattern, it makes the reason opaque. Opaque कौन सा ऑब्जेक्ट होता है जिसके अंदर से लाइट पास नहीं होती, राइट? ओपेक. ओके, एज इट ग्रोज एबिलिटी टू सी द डिमिनिशेस. सो दिस इज द पर्टिकुलर डिफेक्ट व्हाट एक्चुअली हैपन इन द लेंस. ये प्रॉब्लम होती है लेंस के अंदर.
ड्यू टू विच अ पर्सन लॉस्ट इट्स विजन. बट थैंकफुली अवर साइंस फाउंड अ वे इन विच दिस पर्टिकुलर प्रॉब्लम दैट इज नोन एज द कैटरेक्ट कैन बी करेक्टेड with the help of surgical. What happened in this? Actually, जो lump form हो जाता है उसको doctor operation करके उस particular lump को remove कर देता है. और या फिर वो क्या कर सकता है कि वो आपके eye के अंदर एक artificial lens put कर देता है. आपने देखा होगा कि जो ओल्ड पीपल होते हैं वो कहते हैं कि हम आंख बनवाने गए हैं और वो एक ब्लैक सा चश्मा पहनकर आ जाते हैं, है ना. तो बेसिकली उनको जो प्रॉब्लम थी वो कैटरेक्ट थी. उनका लेंस जो है वो रिमूव कर दिया गया है और एक आर्टिफिशियल लेंस जो है आई के अंदर पुट कर दिया है, जिसकी वजह से कैटरेक्ट प्रॉब्लम जो है वो रिमूव हो गई है. एंड नाउ दैट पर्सन इज एबल टू सी द ऑब्जेक्ट प्रॉपरली. Clear? Okay, due to the modern technology, this procedure is simpler and safer. Fine. Now, we will add some extra knowledge. Hello. Let us add some extra knowledge that in the case of animals, they have different or various shapes. Okay, animals have various shapes. Kis cheez ki? Lenses ki. Due to which, unki jo dekhne ki capability hai, wo differ karti hai per animal. So, animal have eye of various shapes and sizes. Okay, जो butterfly होती है, butterfly आपको उसकी जो eyes होती हैं, दे आपको ऐसा लगेगा कि अगर आप उसको properly आप उसको notice करोगे, then you will observe that eye is a combination of more than one eye. Because of that, the butterfly can see not only in front of it, but it also able to watch the objects in its right or left side also. Owl. Have you heard about the owl? Owl has the capability to see the various objects during the night time. Because its pupil size is more than the normal eyes, due to which maximum amount of light enters in its pupil and it can see the object even in the dark. But some birds, or we can say the daylight birds, like the sparrow, crow, eagle, they can see the object properly during the day, not during the night. Okay, so these are the various, we have discussed the various animals who have the capability to see the objects at the different time. Okay, so it is all about the knowledge plus. Now, caring for your eyes. We all know that how eyes are important for us, right? हम सबको पता है कि life जो है बहुत ही problematic हो सकती है अगर हमारी eyes जो है work properly नहीं करती. For that purpose, we need to take care of our eyes. So here we will discuss some points from which we can take care of our
eyes or we can protect our eyes. Okay, the first point is wearing sunglasses is high on the list of the ways you can care of your vision. Right, जो हम during the sunlight हम जो है sunglasses पहनते हैं आँखों में, क्यों? क्योंकि जो sunlights होती हैं वो they contains the UV rays, ultraviolet rays, and that can be harmful for our lenses. So अगर हम sunglasses पहन लेते हैं तो हमारी eyes जो amount of UV rays हैं वो कम से कम और zero हो जाती हैं, वो हमारी eye के अंदर enter नहीं कर पाती. So we should wear sunglasses. So यहाँ पर हमने कौन सा टॉपिक जो डिस्कस किया है, दैट इज द सन ग्लासेस. ओके, कब पहनना चाहिए? ड्यूरिंग द सन लाइट इफ यू आर मूविंग आउट. ओके, नेक्स्ट इज इफ यू आर अ स्पोर्ट्स पर्सन, आप स्पोर्ट्स पर्सन हैं, सो इन दैट एरिया यू नीड टू प्रोटेक्ट योर आईज. क्योंकि अगर आप बॉक्सिंग कर रहे हैं देन ऑल्सो आपकी आईज को प्रोटेक्शन की जरूरत है. राइट, अगर आप स्विमिंग कर रहे हैं तब भी प्रोटेक्शन की जरूरत है. तो आप अगर वेरियस एक्टिविटीज ऐसी कर रहे हैं जिसमें आपको लगता है कि आपकी आईज जो है हार्म हो सकती है, इन दैट पर्टिकुलर टाइम यू नीड टू वेयर द सम प्रोटेक्शन डिवाइसेस. Yes, one more point is there while doing experiments in science lab, because in science lab we used to do various experiments by using the harmful chemicals also. During those reactions, some harmful fumes may release and enter in our eyes, and that can affect badly our eyes. So during that time also we need to take care of our eyes. So in second point we have discussed ki sports time we need to take care of our eyes or during the science lab. Right, now those persons who need to sit in front of a computer monitor for more than 5 hours, 10 hours, or for during a long time, they need to protect its eyes. उसको अपनी eyes को protect करने की बहुत ज्यादा जरूरत है. Why? Because जो most people हैं वो blink करते हैं अपनी eyes को 10 times एक minute में. ठीक है, लेकिन जब हम काम कर रहे हैं, जब कोई पर्टिकुलर कंप्यूटर पे वर्क कर रहे हैं, तब हम अपनी आईज को ब्लिंक करते हैं 2 या 3 times एक मिनट में. ठीक है, क्यों? क्योंकि हम उस पर कॉन्सेंट्रेट कर रहे हैं. राइट, सो इस वजह से हमारी आईज जो हैं वो खराब हो सकती हैं. सो वी नीड टू टेक केयर ऑफ आवर आईज वाइल लुकिंग एट द कंप्यूटर स्क्रीन. फाइन, सो यहाँ पर हमने बहुत ही इम्पॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस किया है, दैट इज द कंप्यूटर स्क्रीन. जब हम कंप्यूटर पे वर्क कर रहे हैं देन वी नीड टू टेक केयर ऑफ अवर आईज. ओके, हमें अपने आईज को प्रिवेंट करना चाहिए वेरियस इन्फेक्शन से. लाइक धूल मिट्टी आ रही है तो हमारे आईज को हम रब कर रहे हैं तो इन्फेक्शन हो सकता है हमारे आईज में. हमारे हैंड्स डर्टी हैं, इट कंटेन्स मैक्सिमम अमाउंट ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म बैक्टीरियाज. तो अगर हम अपनी आईज को रब करेंगे तो उसके वजह से क्या हो जाती है, हमारे आईज में इन्फेक्शन हो जाता है. सो वी नीड टू प्रोटेक्ट अवर आईज फ्रॉम इन्फेक्शंस, है ना, इन्फेक्शन. तो हमने यहाँ पर जो कीवर्ड डिस्कस किया है दैट इज द इन्फेक्शन. ओके, If doctor advise us, we should wear suitable spectacles. अगर हमारी eyes weak हैं and doctor ने advise की है कि हमें spectacles पहनने पड़ेंगे तो हमें वो पहनने चाहिए. हमें वहां पर जो है लापरवाही नहीं बरतनी चाहिए. We should be particular about it.
Okay, so we have discussed here suitable, spectacle. Okay. Yes, one thing more, too much little light and too much high light, ये दोनों ही हमारे लिए, हमारी आईज के लिए क्या है, बैड है. मीन्स अगर लाइट प्रॉपर रूम में नहीं है, डिम लाइट है, तब भी आपको पढ़ने का, रीडिंग का वर्क नहीं करना चाहिए. उससे भी आपकी आईज जो है डैमेज हो जाती है. और अगर बहुत ही ज्यादा ब्राइट लाइट है, तब भी आपको वहां पर रीडिंग नहीं करनी चाहिए, बिकॉज दैट कैन हार्म आवर आईज. सो आई एम, सो हमने विच पॉइंट डिस्कस किया है यहां पर, टू लिटिल और टू मच लाइट. ओके, क्योंकि इनसफिशियंट अगर लाइट होती है तो हमारे हमें सिर दर्द हो सकता है. अगर बहुत ज्यादा लाइट होती है तो हमारा रेटिना जो है हार्म हो जाता है, जिसके ऊपर इमेज बनती है. ओके, हमें सन की तरफ नहीं देखना चाहिए डायरेक्टली, उससे भी हमारी आईज जो है डैमेज हो जाती हैं. सो डू नॉट लुक एट द सन और अ पावरफुल लाइट डायरेक्टली और थ्रू अ लेंस. हमें डायरेक्टली नहीं देखना चाहिए और लेंसेज से भी नहीं देखना चाहिए. अगर आपने चश्मे पहन रखे हैं तब भी आपको वो पहनकर लाइट को नहीं देखना चाहिए जिसके अंदर से ब्राइट लाइट आ रही है, स्पेशली सन. ओके, नेवर रब योर आईज. आपको अपनी आईज को रब नहीं करना चाहिए. कब? जब आपकी आंखों में कुछ डस्ट या मिट्टी घुस गई है तो हम क्या करते हैं, अपनी आईज को रब करना स्टार्ट कर देते हैं. वो बहुत ही गलत है. क्यों? क्योंकि जो हमारी आईज है बहुत ही सेंसिटिव है और वो जो डर्ट पार्टिकल है वो आपकी आईज को डैमेज कर सकता है. ओके, सो अगर ऐसा हो जाता है तो आपको क्लीन वाटर से, साफ पानी से आपकी आईज को वॉश करना चाहिए. अगर वो तब भी नहीं हो रही है, देन यू नीड टू गो टू डॉक्टर. ओके, अगर आप रीडिंग कर रहे हो तो आपको एक पर्टिकुलर डिस्टेंस का ध्यान रखना चाहिए, जो कि हमने डिस्कस किया था अबाउट द नियर पॉइंट एंड द फार पॉइंट, उसका आपको ध्यान रखना चाहिए. ओके, नॉर्मल डिस्टेंस अगर ऑब्जेक्ट का है देन ओनली यू शुड रीड दैट ऑब्जेक्ट. अपनी आईज को आपको फ्रीक्वेंटली लगातार, मतलब ऐसे नहीं है कि कुछ घंटों बाद आपको अपनी आईज को वॉश करना चाहिए. और इनसे एडिशन हमें क्या ध्यान रखना चाहिए, हमें बहुत ही अच्छी डाइट लेनी चाहिए. ओके, प्रिकॉशंस के साथ साथ हमें क्या लेना चाहिए, बहुत ही अच्छी डाइट लेनी चाहिए, बिकॉज डाइट ही बहुत अच्छा जो रोल है वो प्ले करती है हमारी आईज को प्रोटेक्ट करने में. अगर हमारी आईज, हमारी बॉडी के अंदर विटामिन ए की डेफिशिएंसी हो जाती है, कमी हो जाती है, तब भी हमें जो है आईज से हमें जो ऑब्जेक्ट है वो प्रॉपरली नजर नहीं आएगा. सो जो मेन कंपोनेंट है हमारी आईज के लिए, दैट इज द विटामिन ए. ओके, ये आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू और आपका जो है जॉब, जब आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स देते हैं तब उसमें क्वेश्चन पूछ सकते हैं, विच विटामिन इज प्लेज द मेजर रोल फॉर द आई, दैट इज द विटामिन ए. सो आपको क्या क्या खानी चाहिए, आपको रॉ कैरेट्स, कच्ची गाजर, ब्रोकली, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स लाइक स्पिनच, मेथी एंड कॉड लीवर ऑयल. दैट कॉड लीवर ऑयल इज द रिच इन विटामिन ए. यू शुड ऑल्सो टेक एग्स, मिल्क, कर्ड, चीज, बटर, घी, फ्रूट्स लाइक पपाया, बनाना, मैंगो, एप्पल, डेट्स, बिकॉज दीज सब्सटेंसेस विच आई हैव टेकन द नेम्स नाउ कंटेन प्लेंटी ऑफ विटामिन ए. क्लियर? सो दीज आर सम पॉइंट्स विच आई हैव डिस्कस्ड हियर. बाय टेक केयर ऑफ दीज पॉइंट्स यू कैन टेक केयर ऑफ योर आईज, because eye is the most sensitive organ in your body
and the most plays a most important role in your life. Okay, now we will discuss visually challenged person jinko nazar nahi aata. We will discuss some points here. Visually challenged person. Okay, visually challenged person जिनको दिखाई नहीं देता वो कैसे अपने जो routines हैं और अपनी life को कैसे जो है smoothly move on करते हैं, वो कैसे करते हैं चीज़ों को टच करके, जिसको हम बोलते हैं टैक्चुअल एड्स, चीज़ों को सुन के जिसको हम बोलते हैं ऑडिटरी एड्स, और कुछ इलेक्ट्रॉनिक एड्स का यूज़ करके लाइक सीडीज को प्ले करके उनको सुन के, और सीसीटीवी की हेल्प से, कैलकुलेटर्स की हेल्प से, वो इनकी हेल्प से जो है अपनी लाइफ को जो है वो इजी बना सकते हैं, स्पेशली वॉइस नोट्स सुन के, टच करके चीज़ों को. सो इसके अंदर जो सबसे अच्छा सिस्टम इम्प्लीमेंट हुआ था डैट इज द ब्रेले सिस्टम. द ब्रेले सिस्टम जो विजुअली चैलेंज्ड पीपल हैं उनके लिए सिस्टम इज एक्ट्स लाइक अ बूम टू देम. सो ब्रेले सिस्टम जो है वो डिस्कवर हुआ था, किसने किया था, बाय द लुईस ब्रेले. किसने किया था उसको डिस्कवर, बाय द लुईस ब्रेले. उसने इसको बना दिया था इस सिस्टम को 1821 में इसको डेवलप कर दिया था. बट इसको अपनाने में और लॉन्च करने में और डेवलप करने में और पीपल तक पहुंचने में टाइम लग गया था 1932. इस सिस्टम के अंदर क्या किया, 6 डॉट्स का यूज किया गया. 6 डॉट्स को आपने अरेंज किया, 6 डॉट्स को आपने अरेंज किया जिसकी अरेंजमेंट हो सकती है 64 कोड्स. आप 6 डॉट्स को 64 तरीके से अरेंज कर सकते हो और उन 64 डॉट्स का जो मीनिंग है वो डिफरेंट डिफरेंट है. आप उन डॉट्स को टच करेगा जो विजुअली चैलेंज्ड पीपल हैं और पता लगाएगा कि वो कौन सा मैथमेटिकल डिजिट के बारे में बात हो रही है, कौन से अल्फाबेट के बारे में बात हो रही है. जो ब्रेले कोड्स हैं वो इंडियन लैंग्वेजेस में भी हैं, जैसे तो हिंदी, संस्कृत, मराठी, गुजराती, बंगाली, तमिल, तेलुगु एंड उर्दू आल्सो. इस सिस्टम को पढ़ने के बाद व्हाट हैपन, इस सिस्टम को समझने के बाद जो एक विजुअली चैलेंज्ड पीपल है वो बुक्स भी पढ़ सकता है. और बुक्स पढ़ के आपको पता है कि आपको कितनी प्लेंटी ऑफ इंफॉर्मेशन मिल जाती है. सो अगर विजुअली चैलेंज्ड कोई पर्सन है तब भी वो अपनी लाइफ में बहुत कुछ सीख सकता है, समझ सकता है ड्यू टू द ब्रेले सिस्टम. सो ब्रेले सिस्टम इज द वन ऑफ द ट्रमेंडस सिस्टम इन विच अ विजुअली चैलेंज्ड पर्सन ऑल्सो लर्न द थिंग्स इन नियर सराउंडिंग him. So in your book I'm showing you a page how it looks like. See this one. This is in your book on page number 229 and here this is the Braille language. Isko aap touch karoge aankh band karke, then aapko kuch points feel honge touch karne ke baad. और उन्हीं पॉइंट्स का कुछ ना कुछ मतलब होता है. जैसे इन पॉइंट्स को अगर हमने इस तरीके से अरेंज किया है देन इट विल, ये क्या बताएगा कि बी लिखा हुआ है, देन सी डी ई एफ. तो सभी ये पॉइंट्स को क्या कर दिया है, अरेंज कर दिया है 6 पॉइंट्स को, राइट. और इन्हीं को अगर हमने डिजिट्स में किया है लाइक 1 2 3 तो इसका मीनिंग है ये. जस्ट सी, अगर इन डॉट्स को ऐसे अरेंज किया गया है तो ये आपको डिजिट्स समझाएगा कि कौन सा नंबर लिखा हुआ है. सो दिस इज द लुईस ब्रेले जिसने ये बहुत ही जबरदस्त जो है आपकी डेवलपमेंट की है. किस फील्ड में, फॉर द विजुअली चैलेंज्ड पर्सन, राइट. सो
So we have finally completed our chapter. In our next video, we will discuss some question and answers. Okay? So till then, take care of yourself and go through the book, especially those topics which I have discussed today. Thank you so much.